बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खांसी हल्की हो या शदीद, खुश्क हो या बलगमी, अगर ये बढ़ जाए तो इंसान को बहुत बेचैन करती है और बाज़ औक़ात बहुत ज़्यादा मुश्किलात उसके लिए खड़ी कर देती है। बिलखुसूस अगर इंसान किसी मजलिस में बैठा हो तो बहुत ज़्यादा खांसा हुआ इंसान बड़ा ही अजीब सा महसूस होता है। बहरहाल अभी हम आपकी खिदमत में इसके लिए बेहतरीन सा टिप शेयर कर रहे हैं, आप वो इस्तेमाल कीजिए और इससे पूरी फ़ायदा हासिल कीजिए, पूरी शफा हासिल कीजिए। और वो टिप ये है कि आपने खजूरें लेनी है। अगर छोटे साइज़ की हों तो 7 खजूरें, अगर बड़े साइज़ की हों तो 3 खजूरें, उनमें से गुठली निकाल लीजिए और उनमें खालिस शहद से उनको भर दीजिए। खालिस शहद होगा तो आपको जल्दी से शफा मिल जाएगी। खालिस शहद से भर कर उन्हें खा लीजिए और इंशाअल्लाह ताला फ़ौरन शफा हासिल कीजिए। और हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।